और बारिश भी होगा, ये तो कंफर्म है कि बारिश होगी। ओ भाई साहब, पानी वगैरह नहीं ना आएगा इसमें। कितना लगता है ओ माय गॉड, जल्दी जल्दी जल्दी। अरे इसको हटाओ, कवर हटाओ, कवर। ठीक, 10 मिनट जल्दी करो। ये किधर का है? ये वो उधर का करो ना, इधर का करो। ये साला ओ नो भाई, जल्दी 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 करो जल्दी। अरे तो लगाओ, फंसाओ सालू इसमें, फंसाओ सालू, पानी कुछ नहीं लगा। जल्दी जल्दी यार। ओ नो, अरे अंधेरा में कुछ दिख भी नहीं रहा है यार। लगा लगा लगा। लग गया तुम्हारे वहाँ? हाँ हाँ, अरे गेट भी खुला है देखो। गेट तो खुला ही है। भाई पास की इसको जल्दी करो, जल्दी जल्दी लगाओ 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 लगाओ। गजब लग रहा है ना। अरे यार, हो गया सब। चीजों के बाना हो टेंट उड़ रहा, टेंट उड़ रहा, टेंट उड़ रहा। उड़ रहा है क्या? अरे यार नो। मत करो, पहले इधर देखो। ओ मैन, ओ मम्मी, इतना भयंकर। जल्दी आओ। ओ मम्मी, टेंट जल्दी आ, जल्दी बंद करो, बंद करो, जल्दी बंद करो जल्दी। ओ भाई साहब, पानी वगैरह नहीं ना आएगा इसमें। गाइस इस साल की हम लोग की फर्स्ट रैन कैंपिंग हो रही है, और हमारी और इसकी। तो तुमको कैसा लग रहा है, सच बता रहा भाई? जो बहुत अच्छा लग रहा है। और guys- जो फील होना चाहिए वो फील हो रहा है इस पानी में। और गाइस मजा आ आप रहा सभी है। को बता देना, रैन कैंपिंग हमको इतना ज्यादा पसंद है, इतना ज्यादा पसंद है कि बारिश हो रही है, तुम अपना उसमें टेंट लगाए हो और तुमको बारिश से कोई भी डर वर नहीं है, और बारिश हो रही है, जो इसमें से जो साउंड सुनाई देता है ना, वो हमको बहुत ही ज्यादा प्यारा लगता है। और इस रैन कैंपिंग में तुम कुछ गर्मा ही गर्मा चीजें बना कर खाओ, वाह भाई वाह। तो अभी बारिश हो रही है, रहता है सालू। तो अभी फिलहाल बारिश हो रही है। बारिश जैसे ही तैसे मतलब थोड़ा सा अगर कम होगी ना, उसके बाद हम लोग कुछ बनाएंगे और मजा आएगा, सच बता रहे हैं मजा आएगा। एंड इस साल की हम लोग की फर्स्ट रैन कैंपिंग हो रही है, तो मजा तो आएगा क्या? बारिश हल्का हल्का कम हुआ है। बाहर बिजली कड़क रहा है। कॉफी बना चाय। नूडल्स हमको बहुत प्यारा लगता है बरसात के टाइम। नूडल्स, मैगी, मैगी था ना, है 2 पैकेट। पहले झाल मूली खा लेंगे, फिर नूडल्स खाता, फिर कॉफी बनाएंगे। कॉफी कैसे? दूध है ही ना, कॉफी चाय बना, बनाएंगे। चाय बनाओगे।
तो दोस्तों अभी फ़िलहाल फिर से बारिश स्टार्ट हो चुकी है, तो हम लोग को खाना वगैरह बना लेना चाहिए। क्या बनाए कहाँ? यहीं पे बनाएंगे और भाई क्या? कितना बाहर मस्त तो बना बारिश नहीं हो रही सकते क्योंकि बारिश में तो गाइस अभी बारिश फिर से स्टार्ट हो चुकी है, तो हम लोग को खाना बना लेना चाहिए, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आंधी तूफान आए और उसमें हम लोग को ज़्यादा दिक्कत हो। क्योंकि जैसा मानसून बना हुआ है ना, जैसा वेदर बना हुआ है ना, उसको देखने के बाद वही लग रहा है कि रात में आंधी तूफान आएगा। बल्कि बारिश तो हो रही है और थंडर स्टॉर्म भी बहुत ही ज़्यादा खतरनाक वाला हो रहा है। बट तो जल्दी से हम लोग खाना वगैरह बना लेते हैं, गैस वगैरह लेकर आओ, खाना बनाते हैं मस्त यहीं पे, क्योंकि बाहर तो जगह है ही नहीं, क्योंकि बारिश हो रही है। तो बारिश में कैसे खाना बना सकते हैं हम लोग, इसलिए टेंट के अंदर ही हम लोग खाना बनाएंगे। आज चिंता हो रहा है। और आप सभी को पता है दोस्तों कि भारत, और गाइस आप सभी को तो पता ही है कि भारत देश में एलपीजी बहुत ही मुश्किल से मिल रहा है। और हम लोग जिस स्टोर पे जाकर एलपीजी फिल करवाते हैं, और मतलब एक ही क्या, बहुत ही स्टोर पे एलपीजी मिल ही नहीं रहा है, जो सिलेंडर है ना, गैस मिल ही नहीं रहा है, जिसके वजह से हम लोग इसको बहुत दिन पहले भरवाए थे। बट थोड़ा बहुत बचा हुआ है, तो होपफुली कि इतना में हम लोग का खाना वगैरह बन जाए। अगर नहीं बनेगा तो हम लोग को इस वाली रात में भूखे ही सोना पड़ेगा। तो यही हमारे पास ऑप्शन है, भूखे ही सोना पड़ेगा। थोड़ा सा गैस है क्या इसमें? हाँ थोड़ा सा देख लो, वेट कर लो, इतना तो गैस का ही वेट है। पहले बताना चाहिए, पहले बताते तो तू क्या एलपीजी मिल जाता क्या? नहीं मिलता कोई तो तुम्हारे पास अकल ही नहीं है, कोई तो क्या, कोई तो कहोगे नहीं है। कोई तो सोल्यूशन निकालते हैं हम लोग। सोल्यूशन हाँ जो भी दोस्तों सोल्यूशन। तो दोस्तों अगर एलपीजी नहीं मिलता तो कोई तो सोल्यूशन निकालते हैं, हम लोग सोल्यूशन बोलते हैं। तुम क्या बोले सोल्यूशन? सोल्यूशन नहीं, तुम्हारा भाषा रिपीट में, ठीक है। सच में तुम्हारे अंदर सेंस नहीं है। पूछो क्यों? तुम्हारे अंदर कौन की है? पूछो क्यों? क्योंकि ये भाई जो रुमाल है ना, इसको मैं गंदा किया था तो एंड इसको तो पूछने में, है। और उससे कढ़ाई पोंछ रही है और ये हमारे फेस पे लगा रही है। तुम्हारे से तो अच्छा मेरा फेस है। ओ चलो वो तो दिख ही रहा है। आप लोग कमेंट में भी बताना कि कौन सुंदर है। सच में दोस्तों बताना कि कौन सुंदर है, ठीक है। तो गाइस आप सबको पता ही होगा कि हमारे भारत देश में एलपीजी कितना ज़्यादा महंगा पड़ रहा है। इसलिए हम लोग ना, हमारे पास बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड एलपीजी बचा हुआ है, जिसमें कि हम लोग इसलिए सोचे कि हम लोग को मैगी बनाना सबसे बेस्ट रहेगा। अगर कुछ और चीज़ें बनाते हैं ना तो हमें बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होता है इस रेन में। नमक डाल हल्का सा, नमक हल्का डाला तो हवा कर दीजिए। आराम से भाई, आराम से। आराम से भाई, इसमें आराम से वाली कौन सी बात है? खत्म एलपीजी क्या नहीं है। और यार डरा दिए तो। अगर इमेजिन करो कि हम लोग का ये जो गैस है खत्म हो नहीं हम कर सकते, क्योंकि खत्म हम हो लोग जाएगा, बहुत तो दोस्तों पता है हम लोग को कैसे खाना पड़ेगा? ऐसे बिल्कुल ही। ऐसे ऐसे ऐसे। हवा थोड़ा सा इससे आग लग जाएगा।
चल रहा है यार, उस वजह से गैस बन गई। बहुत ठंड लग रही है ना। तो दोस्तों हमारा मैगी बनकर रेडी है, अब हम दोनों लोग खाते हैं। तो आओ चालू खाए। मतलब क्या है भाई, इस चम्मच में इसी से खाओ, खाने से मतलब है, तुम्हारा पेट भरने से मतलब है। ये नहीं होता कि मतलब तुम्हें स्पून मिले तभी उसी से खाओगे तुम, ठीक है? मैं कुछ बोलूं? नहीं तुम कुछ नहीं बोल। मेरा मतलब ये नहीं था कि मैं ये कुछ कहूँ, ठीक है? हाँ। मैं कहने वाला क्या था, मैं इसने कहूँ, मैं बोलूं। इसने क्या बोल दिया, ठीक है? हाँ, तो मैं बोल कह रहे रहा हो था कि नहीं, ये हाँ, ऐसा चम्मच है, ऐसे वैसे जिससे- भाई, अगर जिससे मैं- बना है उसी से खाओ। उसका कहने का मतलब वही है कि नहीं? है कि नहीं? सही बोल रहा है। तो दोस्तों, मेरे कहने का मतलब ये है कि जब मैं इसको सामान कैरी करने के लिए बोल देता हूँ, तुम ऐसा ऐसा करना है, शूट वगैरह करना है, तुम ये सारा सामान ले लो, ठीक है? ओके। इसका हमको तो लगता है कि इसका अकल ही काम नहीं करता है, अक्ल जरूर नहीं कुछ ना काम कुछ भूल करता है, जाएगी। ठीक है? जब तुम- देखो अभी फिलहाल चम्मच है, भूल चुकी है, जिसकी वजह से हम लोग को ऐसे खाना पड़ रहा है, ठीक है? ऐसे ऐसे एक तो छोटा सा खाओ। पलटा है, पलटे के साथ कोई खाना पड़ रहा जरूरी है। नहीं है कि तुम चम्मच से खाओगे तभी। टेस्ट तो है बस नमक टाइट है थोड़ा, हमेशा कम रहता था, टाइट है, कैमरा मतलब ज़्यादा है, ज़्यादा है। पानी लाना पड़ेगा यार, खत्म हो चुका है। बाकी हमारे पास वेफर्स वगैरह है और बैग में है, इसको खाकर हम लोग रात गुजार लेंगे। तो नाइट आराम से बीत जाएगा, कोई इशू नहीं है। वैसे अभी बहुत ही तगड़ा बारिश होने वाला है, ऐसा लग रहा है ना चालू? होगा, क्योंकि देख लो बादल गरज रहा है। क्या मौसम क्लीन हो गया पूरा ना, और बारिश भी होगा, ये तो कंफर्म है कि बारिश होगी। ओ भाई साहब, थंडर स्ट्रॉन्ग हो रहा है, बहुत ठंडा लग रहा है हमको। थंडर स्ट्रॉन्ग।